हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सब कैसे हैं। आज हम लेकर आए हैं एक बहुत ही छोटी नुस्खा। हमारे बच्चों को सर्दी जुकाम खांसी बहुत ज़्यादा आने लगती है सर्दियों के मौसम में, तो उसके लिए है 10 से 15 हमने लौंग लिया है। इसको हम रोस्ट कर लेंगे। ये हमारा रोस्ट हो चुका है लौंग। अब गैस को बंद कर दूंगी और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। थोड़े से अदरक है, इसको हम खोद कर इसका जूस निकाल लेंगे। चलो अब हम बनाते हैं खांसी का दवा। गैस को धीमा कर देंगे। इसमें शहद डालेंगे। लौंग भी हमारा ठंडा हो चुका है, इसको भी हम खोद लेंगे, इसका भी पाउडर बना लेंगे। लौंग का भी हमने पाउडर बना लिया है। एक छोटे से भगोने में हमने शहद को लिया है और शहद को गरम करेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे अदरक का जूस, मिला देंगे उबाल आने तक। ये अदरक का जूस और शहद पकना शुरू हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे लौंग का पाउडर, इसको भी मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर और तीनों को अच्छे से हम पका लेंगे। पकना शुरू हो चुका है, 1 से 2 मिनट तक पकाएंगे। चाहे जितनी पुरानी खांसी हो, इसको दिन में 3 बार सुबह शाम दोपहर देने से वो खांसी 1 हफ्ते के अंदर ठीक हो जाएगा। ये पक चुका है, इसको कर देंगे हम गैस को बंद और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये ठंडा हो चुका है। चलो इसको अब हम एक कंटेनर में डालते हैं। इसको हम एक कांच के कंटेनर में भर के रख देंगे और घर में किसी को बच्चे को सर्दी जुकाम खांसी होता है तो उसको सुबह शाम 1-1 चम्मच गुनगुना करके पिला देंगे। आपको पसंद आया हो तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।